ये है अमेरिका की F-22 रैप्टर यानी दुनिया की मोस्ट पावरफुल एयर सुपीरियरिटी फाइटर प्लेन। यहाँ तक कि कई डिफेंस एक्सपर्ट F-22 को F-35 से भी ज़्यादा काबिल मानते हैं। ये फाइटर प्लेन किसी भी टारगेट को 850 किलोमीटर दूर से ही निशाना बनाकर उस पर बम बरसा सकता है। F-22 फाइटर प्लेन में एयर टू एयर टारगेट और एयर टू ग्राउंड टारगेट को हिट करने के लिए AIM-120 और AIM-9 एडवांस मिसाइल भी लगे हुए हैं। मिसाइल के साथ साथ इस फाइटर प्लेन में M61A2 मशीन गन भी लगा हुआ है जो 1 मिनट में 480 राउंड फायर करता है।